दोस्तों आज जान लेते हैं कि आप शहद से किन किन चीजों का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बहुत ज्यादा कफ और कोल्ड रहता है तो आप शहद में थोड़ा सा नींबू मिला करके पी लीजिए। इससे आपके कफ और कोल्ड को बहुत जल्दी बेनिफिट मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको अपना वेट लूज करना चाहते हैं और आपके दांतों में प्रॉब्लम है तो आप शहद में थोड़ा सा दालचीनी मिला करके उसको खा लीजिए। इससे भी आपको बहुत जल्दी बेनिफिट मिलेगा। और दोस्तों, अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो आप एप्पल साइडर विनेगर को थोड़ा सा शहद में मिला करके पी लीजिए। इससे आपके साइनस को बहुत जल्दी बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, अगर आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं तो आप किसी भी हर्बल टी के अंदर थोड़ा सा शहद मिला करके पी लीजिए। आपकी बॉडी डिटॉक्स हो जाएगी और आपके जो भी बैड टॉक्सिन्स होंगे वो सारे बाहर निकल जाएंगे। थैंक यू सो मच।